brought to you by My Bill Book. पेपर बिलिंग की झंझट से पाएं छुटकारा। माई बिल बुक ऐप से जीएसटी बिल बनाएं और शेयर करें, स्टॉक मैनेज करें और पार्टी से लेन देन का पूरा हिसाब भी रखें। आज ही डाउनलोड करें माई बिल बुक ऐप प्ले स्टोर से बिल्कुल फ्री में। देश की राजधानी दिल्ली में बर्ड फ्लू लौट आया है। दरअसल दिल्ली के चिड़ियाघर में एक उल्लू में बर्ड फ्लू की पुष्टि हुई है। यहाँ एक उल्लू के मृत पाए जाने पर बर्ड फ्लू टेस्ट के लिए सैंपल भेजा गया था, जो पॉजिटिव पाया गया है। चिड़ियाघर प्रशासन से मिली जानकारी के मुताबिक H5N8 एवियन इन्फ्लुएंजा की पुष्टि हुई है। चिड़ियाघर में सभी प्रोटोकॉल के तहत सैनिटाइजेशन का काम किया जा रहा है। इससे पहले दिल्ली के संजय झील में भी बतखों के मरने की घटना सामने आई थी। जांच में इन पक्षियों के भी सैंपल बर्ड फ्लू पॉजिटिव पाए गए थे। बर्ड फ्लू की घटना के सामने आने के बाद दिल्ली में बाहर से आने वाले प्रोसेस्ड चिकन पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री ने कहा था कि जो लोग चिकन और अंडा खाते हैं उन्हें घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप पूरी तरह से पका हुआ चिकन या उबला हुआ अंडा खाते हैं तो आपको संक्रमण नहीं होगा। बर्ड फ्लू के मामले सामने आने के बाद चिड़ियाघर से लेकर पार्कों और पोल्ट्री फार्मों पर कड़ी नजर रखी जा रही है। दिल्ली में पहले ही 27 बतख और 91 कौवों की मौत का मामला सामने आ चुका है। संजय झील में ही 27 मरे बतख मिले थे। चिड़ियाघर में भी बर्ड फ्लू का मामला सामने आने के बाद से प्रशासन अलर्ट पर है और लोगों के बीच हड़कंप मचा हुआ है। हालांकि इससे पहले राजधानी दिल्ली में पोल्ट्री में बर्ड फ्लू के सैंपल नेगेटिव आने के बाद प्रदेश सरकार ने मुर्गा मंडी खोलने का आदेश दिया था। ब्यूरो रिपोर्ट, दिल्ली तक।